क्या तुमने सोचा हमें हिचकी क्यों आती है, और कई बार तो भाई ये चीज दिमाग खराब कर देती है। आओ चलो बताता हूँ आखिर ऐसा होता क्यों है। देखो, हमारे पेट के अंदर एक डायफ्राम नाम की मसल होती है। जब हम सांस लेते हैं मसल ऊपर नीचे होती रहती है ताकि हमारे फेफड़ों के अंदर अच्छे तरीके से ऑक्सीजन भर जाए। लेकिन अगर तुम काफी जल्दी जल्दी खाना खाते हो या फिर एक साथ काफी सारा खाना डूस लेते हो तो इस डायफ्राम को फूलने की जगह नहीं मिलती। फिर ये डायफ्राम अजीब तरीके से काम करने लगता है। फिर इसी चीज की वजह से तुम्हारे लंग्स भी अच्छे तरीके से काम नहीं कर पाते। फिर तुम्हारे गले में मौजूद एक नली जिससे तुम सांस लेते हो उसको भी दौरे पड़ने लगते हैं। इसी चीज की वजह से तुम्हें हिचकी आती है।